बदलते मौसम में बच्चों को सर्दी, जुकाम और खांसी होना आम बात है। इम्यून सिस्टम कमजोर होने के कारण बच्चे खांसी की चपेट में जल्दी आ जाते हैं। खांसी न केवल बच्चों को रात भर जगाती है बल्कि आपको भी परेशान कर देती है। बच्चों की खांसी, गले में खराश या गला बैठ जाने की समस्या को अक्सर पेरेंट्स सिरप या मेडिसिन से दूर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इससे भी कोई फर्क नजर नहीं आता। ऐसे में आज हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताएंगे जिससे बच्चों की खांसी मिनटों में छूमंतर हो जाएगी। 1. तुलसी की चाय। सर्दी खांसी होने पर बच्चे को तुलसी का रुपए पीने के लिए दें। इसके अलावा आप उन्हें काढ़ा बनाकर भी दे सकते हैं। इसके लिए 1-2 इंच अदरक, 1 ग्राम तेज पत्ते को 1 कप पानी में भिगो दें। इसके बाद इसमें 1 चम्मच मिश्री मिलाकर दिन में 3 बार बच्चों को पिलाएं। 2. सरसों का तेल और लहसुन की मालिश। खांसी को दूर करने के लिए 2 चम्मच सरसों के तेल को थोड़ा गर्म करें। इसके बाद इसमें लहसुन की कलियां डालकर भून लें। इसके बाद इस तेल से बच्चे की छाती और गले की मालिश करें। 3. शहद और काली मिर्च। बच्चों की खांसी का ये सबसे अच्छा इलाज है। 1 कटोरी में 2 चम्मच शहद और 2 चुटकी काली मिर्च पाउडर को मिक्स करके हर 2 घंटे में बच्चे को पिलाएं। इससे खांसी कुछ समय में ही दूर हो जाएगी। 4. सेब का सिरका। सेब के सिरके में जीवाणुरोधी तत्व होते हैं जो गले में बैक्टीरिया पैदा करने और कफ को खत्म करने में मदद करते हैं। 1 कटोरी में 1 टेबलस्पून सेब का सिरका, 1 टीस्पून अदरक और 1 टीस्पून शहद मिक्स करें। रात में सोने से आधे घंटे पहले इस मिश्रण को अपने बच्चे को खिलाएं। सुबह तक खांसी गायब हो जाएगी। 5. एलोवेरा और शहद। एलोवेरा खांसी को कम करने और बलगम को खत्म करने के लिए अचूक नुस्खा है। 1 टेबलस्पून एलोवेरा, 1 टेबलस्पून शहद और चुटकी भर दी चीनी पाउडर को मिक्स करें। अब खाना खाने के बाद बच्चों को इसका 1 टीस्पून पिला दें।